हेलो गाइस, ये देखो हम लोग अभी यहाँ पे बैठे हैं। यहाँ जाएंगे पापा जी, सामने सामने। ये बैठा है भैया, 25 PM लिखा। ये बैठी है छुटकी। हेलो गाइस, ये बैठे हैं पापा और ये बैठी है अनुष्का। और यहाँ पर है मछलियाँ, वो है खकरामत। आपको दिख रहा होगा, अच्छा बना है। कीर्ति कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। छुटकी तुम्हें कैसा लग रहा है? और अनुष्का, कितना अच्छा व्यू है। छोटे को भी दिखाओ भाई। छोटे कहाँ घूम रहे हैं अभी हम लोग? खकरामट दिखाई जरा। देखिए सामने खकरामट। यहाँ पे ब्रिज भी बन गया ना चाचू? हाँ, जा सकते होंगे। और भी लोग हैं यहाँ पे। मौसम भी कुछ ठीक ठाक है। हाँ, अब वो है, देखिए पहाड़ों की श्रृंखला, पहाड़ और वो आला उदल की बैठक। हाँ, कीर्ति थोड़ा ब्लॉग अब तुम बना सकती हो? ओके। ये हम लोग कब पहुँचेंगे? बैठी है छुटकी। अभी हम लोग फ्लोटिंग बोट में हैं और पीछे है हमारा खकरामट। और ये है अनुष्का, कीर्ति, छुटकी और ये है मेरे चाचू।